मेरे 1.5 साल पुराने नींबू के पौधे से मुझे इतने सारे नींबू कैसे मिल रहे हैं, चलिए मैं आपको बताती हूँ। मैं इस पौधे को महीने में 1 बार कोई भी ऑर्गेनिक खाद देती हूँ और साल में 2 बार बोन मील देती हूँ। अगर आपको बोन मील से कोई प्रॉब्लम है तो आप ऑर्गेनिक फॉस्फेट भी दे सकते हैं, आपको अमेज़ोन से मिल जाएगा। साथ ही मैं इस पौधे को देती हूँ पानी में मिलाकर बटर मिल्क या छाछ, और इसके अलावा देती हूँ पानी में मिलाकर ही बायोएंजाइम। इनको मैं महीने में 1 बार देती हूँ 15-15 दिन के अंतराल पे। और मैं एक और नई वैरायटी लेके आई हूँ जिसको पॉट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है गार्डन सॉइल, खाद, कोकोपीट और नीम की खली।